नमस्कार दोस्तों। अभी मैं अपने गांव की बगिया में हूँ। मेरे पीछे हमारे गांव का भाई भी है। जरा आप लोग देखिए, कितना सुहाना और खूबसूरत मौसम है। चारों तरफ हरियाली ही हरियाली है। ठंडी ठंडी हवा चल रही है और यहाँ का नजारा देखने लायक है। गांव की यही सादगी और अपनापन सबसे अलग होता है। आप लोग कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको हमारे गांव की ये बगिया कैसी लगी। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।